वक्त चाहे कितना भी कठिन हो, बीत ही जाएगा। अपनी तुलना किसी और से मत करो मित्र, तुम अपने आप में पूर्ण हो। जीत की शुरुआत हमेशा एक छोटे से हौसले से ही होती है। जो तुम्हारे भाग्य में है उसे संसार की कोई शक्ति नहीं छीन सकती। मन को शांत रखो। अशांत मन कभी सही रास्ता नहीं देख पाता। केवल कर्म ही तुम्हारे हाथ में है, परिणाम तो मेरी योजना का हिस्सा है। विश्वास की लौ जलाए रखो। अंधेरा चाहे कितना भी हो, रास्ता मिल ही जाएगा।